कभी कभी ना दिल टूटने का दर्द उतना गहरा नहीं होता जितना गहरा वो एहसास होता है कि तुम किसी के लिए सब कुछ थे और उसके लिए तुम कुछ भी नहीं थे। मैंने भी ये बात बहुत देर से समझी। एक समय था जब मैं उसके एक चैट पर मुस्कुरा देती थी। उसकी एक आवाज मेरे पूरे दिन को ठीक कर देती थी। वो जो भी कहता था मैं मान लेती थी, क्योंकि मुझे लगता था कि वो मेरी खुशी है। वो मेरा सबसे करीब का इंसान है। मेरी दुनिया उसी के इर्द गिर्द घूमती थी। लेकिन मुझे नहीं पता था कि जिस प्यार को मैं खुदा मान रही हूँ, उसके लिए वो सिर्फ एक आदत थी। एक ऐसी आदत जिसे वो कभी भी छोड़ सकता था। पहली बार जब मैंने उसकी आंखों में वो दूरी देखी ना, तो लगा जैसे किसी ने मेरे सीने पर पत्थर रख दिया हो। वो पहले जैसा नहीं था। वो वैसे बात नहीं करता था। उसकी हंसी में वो अपनापन नहीं था और उसके हूं के पीछे भी 1000 मील का फासला था। कहते हैं ना, लड़की सब समझ जाती है। पहले उसकी आंखें बदलती हैं, फिर उसकी हंसी और सबसे आखिर में उसका प्यार। ठीक वैसे ही सब हुआ मेरे साथ। मैंने हजारों बार खुद से पूछा, क्या गलती मेरी थी? क्या मैं किसी लायक नहीं थी? क्या मैं उसके लिए बोझ बन गई थी? रातें मेरी सबसे बड़ी दुश्मन बन गई थी। नींद आती नहीं थी, आंसुओं की बारिश रुकती नहीं थी और दिल मानता नहीं था कि जिसे मैं अपना समझती थी वो कभी मेरा था ही नहीं। मैंने खुद को कितना बचाया, लेकिन हर बार टूट गई। कितनी बार फोन उठाकर उसका नंबर देखा और खुद ही रख दिया। कितनी बार चैट खोली और खाली स्क्रीन घूर कर रह गई। कितनी बार खुद को बहलाया कि शायद वो वापस आ जाएगा, लेकिन वो वापस नहीं आया। मैं बस इंतजार करती रही, खुद को खोती रही और उसे जाने देती रही। वक्त बदला, लोग बदले, हालात बदले, लेकिन मैं वहीं खड़ी रही, उसी मोड़ पर जहां आखिरी बार उसने मुझे छोड़ा था। अगर मैं कहूं कि मैं टूटी नहीं गई तो झूठ होगा। मैं टूटी थी, बहुत टूटी थी। इतना कि मुझे खुद अपनी आवाज पहचान में नहीं आती थी। इतना कि दुनिया के सबसे छोटे शब्द भी मेरे लिए पहाड़ बन गए थे। इतना कि खुद को आईने में देखना तक बंद कर दिया था। लेकिन एक दिन, एक दिन अचानक मुझे लगा कि रोज रोज मरने से बेहतर है एक बार जीने की कोशिश कर लेना। मैंने खुद को उठाया, अपने आंसू पोंछे और आईने में खुद से कहा कि अगर तू खुद के साथ नहीं खड़ी होगी तो कोई और भी नहीं खड़ा होगा। उस दिन पहली बार मुझे एहसास हुआ कि मैं खुद को भूल चुकी थी। मैं सिर्फ उसे याद करती रही और खुद को खोती रही। मैंने उसकी हर बात याद रखी, लेकिन अपनी एक भी नहीं। मैंने उसकी पसंद बदलती रही, लेकिन खुद को समझाने वाली बात कभी नहीं बदली। मैंने उसे अपनी दुनिया बनाया, लेकिन उसने मुझे सिर्फ एक हिस्सा रखा, वो भी शायद एक ऐसा हिस्सा जिसकी उसे जरूरत ही नहीं थी। धीरे धीरे मैंने खुद को वापस ढूंढना शुरू किया। शाम को टहलने लगी, पुराने गाने सुने, लंबी सांसें लें, अपनी डायरी खोली। उसी में लिखते लिखते मुझे एहसास हुआ कि मैं सिर्फ टूटी नहीं थी, मैं अधूरी भी हो चुकी थी। लेकिन हर टूटन में एक जगह होती है जहां से रोशनी आती है, और मेरी रोशनी खुद मैं ही थी। मैंने खुद को सीखा, खुद से प्यार करना सीखा, खुद को गले लगाना सीखा। मैंने समझा कि जिसे मेरी कद्र करनी थी वो चला गया, क्योंकि वो मेरी किस्मत नहीं था। वो सिर्फ एक सबक था, और सबक कभी साथ नहीं रहते। आज काफी वक्त बीत चुका है। अब मैं उसकी याद में नहीं रोती। अब मैं उसकी तस्वीर नहीं देखती। अब मैं उसकी चैट पर आखिरी सीन नहीं ढूंढती, क्योंकि अब मुझे समझ आ गया है कि जिसे जाना होता है वो रोकने से भी नहीं रुकता, और जिसे रहना होता है उसे मनाने की जरूरत नहीं पड़ती। मैं आज अपने लिए जीती हूँ, अपने दिल की सुनती हूँ, अपने सपनों को थामती हूँ, और जब भी कभी दर्द आता है मैं उसे प्यार से कहती हूँ, तू भी मेरे हिस्से का ही है, लेकिन तू मुझे रोक नहीं सकता। और हाँ, अगर तुम ये सुन रहे हो और तुम किसी ऐसे दर्द से गुजर रहे हो, तो बस एक बात याद रखना,
तुम्हारी कहानी वहां खत्म नहीं होती जहां कोई तुम्हें छोड़कर चला जाए। तुम्हारी कहानी वहां शुरू होती है जहां तुम खुद को वापस पाते हो, क्योंकि प्यार हमेशा किसी और के मिलने में नहीं होता, कभी कभी प्यार अपने आप को पाने में भी होता है। और मैं आखिरकार खुद को पा चुकी हूँ।